तो हम सबसे पहले उनके बारे में विस्तार से जानते हैं। चलिए हम कीबोर्ड से आरंभ करते हैं। कीबोर्ड किसी कंप्यूटर में आंकड़े डालने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए अब हम विभिन्न प्रकार की कुंजियों और उनके कार्यों को देखते हैं। टाइपिंग कुंजियां जो यहाँ पर हैं, वे टाइपिंग कुंजियां हैं। इनमें अक्षर, संख्या, विराम चिन्ह, स्पेस बार और प्रतीक सम्मिलित होते हैं। कंट्रोल कुंजियां